इधर होए वो देखो छतों पे जाने लगा अभी। छतों में नहीं जाने लगा। इधर हो अभी तेरी तबीयत खराब है कि बैठ जा चुप करके हो गया सही में। फड़ गई फड़ गई फड़ गई। डॉक्टर ने कहता ही कहते हो गया मैं सही। और कहते बार भी करनी है टिक्के लगाने हैं शादी। ओए हट गन हट